चप्पा चप्पा चर खचले। ये हमारी चाय है, ये हमारी बॉनफायर है और यहाँ पर पार्टी हो रही है। गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, फ्राइडे का दिन। और ये संगी हम दोनों की तो शर्ट देखो मैच कर रही एकदम से। मैंने अभी ध्यान दिया। क्या बना है आज? क्या बना है आज? इंटरेस्टिंग कुछ बताओ। ये हाँ, गोभी मटर और एक बार दिखाते हैं ना। गोभी मटर गाजर के पराठे और ये है हमारा पिकल, घर का बना हुआ हरी मिर्च है ना, ग्रीन चिली पिकल। और ये बन रही है गर्मा गर्म चाय। वाओ, चलो खाते हैं फिर। पठान का नया गाना आ चुका है बेशरम रंग। बहुत लोग कमेंट कर रहे हैं तो मुझे लगा कि मैं भी अपनी राय इसके ऊपर रख सकता हूँ। देखो, गाना पहली बार जब मैंने देखा तो मुझे भी लगा अरे वाह, ये क्या, मतलब थोड़ा सा अटपटा, थोड़ा अलग लगा। और दो चीज़ें कहूँगा कि गाने का जो बैकग्राउंड म्यूज़िक है वो बहुत ही अच्छा है, काफ़ी बढ़िया है। लोकेशन मुझे बहुत प्यारी लगी, जो ओवरऑल व्यू आ रहा है। मुझे नहीं पता कौन सी जगह, अगर आपको पता है तो बताना। मुझे कभी थाईलैंड लग रहा है, कभी ग्रीस लग रहा है, बट पता नहीं कहाँ है। तो ये पता लगाने वाली बात है कि लोकेशन है कहाँ की। और दीपिका के बारे में ज़्यादा नहीं कहूँगा, वो तो सब आप देख ही रहे हैं कि क्या परफॉर्मेंस वो कर रही हैं। वो गहराइयाँ के बाद ही थोड़ा उस तरीके से चली गई हैं उस रोल में। लेकिन इम्प्रेसिव बात यह है कि इस एज में भी शाहरुख खान ने इम्प्रेस कर दिया और मज़ा आ गया शाहरुख खान को देखकर, क्योंकि शाहरुख खान की मूवीज़ बचपन से देखते हुए आ रहे हैं। उन्होंने कितनी मेहनत, कितना काम किया है और इस एज में भी बॉडी को इस तरीके से मेंटेन किया है, भले ही VFX हो या फिर कुछ ऊपर से एस्थेटिक हो, इंजेक्शन हो, बट भाई मज़ा आ गया, बंदे में लुक आ गई है। आई डोंट नो लोगों के क्या व्यूज़ हैं। मैंने जब ये गाना पहली बार यूट्यूब पे देखा तो मैंने कुछ कमेंट पढ़े, तो एक बंदे ने कमेंट डाला हुआ था कि जैसे ही गाना लॉन्च हुआ तो उसने रात को 1 बजे बहुत ही ज़्यादा वॉल्यूम में ये गाना चलाना शुरू कर दिया। और हुआ क्या कि कह रहा आस पड़ोस से पत्थर आने शुरू हो गए कि गाने का वॉल्यूम थोड़ा बढ़ा दो, हम भी सुन लें। तो आवी का मन कर गया कि बोनफायर करेंगे, तो उसके लिए भुट्टा लेकर आ जाना। तो मैं भुट्टा लेने आ गया हूँ, तो भुट्टा ले लेंगे पहले, उसके बाद देखते हैं बोनफायर हो गया या नहीं। भाई ये जितनी बार भी पढ़ता हूँ ना, मेरे को हंसी आती है। जो देखता है कहता है वाह क्या लिखवाए हो, जबरदस्त। मटर खाएंगे, कच्ची मटर। भाई उसकी दुकान पे खड़े खड़े 4-5 खा ली मैंने। मेरी फेवरेट मटर है यार। वाह, कितना मज़ा आ रहा है इसको ऐसे छील के खाने में। अब तो एक मटर खा के ही चलेंगे। वाह, ये देखो। अलग ही लेवल की मिठास है। एक पाव है ये? तो भाई साहब ये एक पाव दे रहे हैं 50 रुपए का, कह रहे हैं बढ़िया है। कितनी देर पहले बनाया था? 1 घंटे पहले। 1 घंटे पहले। चलो बॉनफायर में ये काम आएगा मंचिंग के लिए। आवी की परफॉर्मेंस के लिए तैयार हो जाइए। 1 2 3 आ रही है। करता हूँ मैं जो वो तुम भी करो जी। 1 2 का 4 4 2 का 1। My name is लखन, my name is लखन, सजनों का सजन मेरा नाम है लखन।
ये लकड़ी यहाँ की देखो सारी तैयारी चालू कर दी है। आगे को बोन फायर करना है। मेहनत लगती है भाई इसमें। संगी मैं कह रहा हूँ एक ये फट्टा ऐसा उठा के इसी को भी तसला रख देते हैं, जलेगा थोड़ी, लकड़ी थोड़ी जल जाएगी इतनी मोटी, है ना। चलो ठंड तो नहीं है अभी, लेकिन ये तुम जला लोगी तो बहुत अच्छी बात है। मेरे को वो नहीं मिल रहा, मेरे को स्पिरिट वगैरह नहीं मिल रहा, इसी को जलाओ ठीक है। नहीं वो तुम जाओ, मैं जब तक लकड़ी काटता हूँ ठीक है। ये लकड़ियाँ देखो ना, मैं लकड़ी काटनी मेरे को। कमाल कर दिया संगी ने आज तो, बिना स्पिरिट के ही आग लगा दी इसमें तो। दिस इज अमेजिंग यार, स्पिरिट मिला नहीं मुझे। ये पतली पतली जो लकड़ियाँ हैं ना, कम से कम इसको रख देते हैं जब तक मैं वो बड़ी वाली तोड़ता हूँ, तो इसको काटना पड़ेगा। आ जाओ, कुछ तो कोशिश कर रहे हैं आज भाई साहब। ये लकड़ी काटना ना हमारे बस की बात नहीं है। पूरा का पूरा बॉडी रख दिया है, दिखाता हूँ। मस्त लग रही है आग तो। ये पूरा का पूरा बोर्ड आ गया देखो। थोड़ा थोड़ा करके जलता जाएगा बस, और क्या। तोड़ने की क्या जरूरत है, इतनी मेहनत लग रही है तोड़ने में। चप्पा चप्पा चर खचले, चप्पा चप्पा चर खचले। देखो आपका इंतज़ार करते रह गए हम कि आप अगर आओगे तो ये लकड़ी तोड़ोगे। ये वाली ये तोड़ नहीं पाया मैं, तो मैंने कहा चलो डायरेक्ट ही लगा देते हैं। पता भी नहीं था मुझे तो। अब चलाएंगे भुट्टा। मैं तो संगी मटर भी ले आया, मैं मटर खाता रहूँगा। मकड़ी मार दी। अरे क्या भुट्टा डायरेक्ट डाल दें क्या? अरे लाओ इसको छील देती हूँ ना, और फिर छिलो। छिलका वाला भी इसी में डाल देंगे। छिलो छिलो, छिलके भी डालो। और मैं यहाँ पे मटर भी खाता रहूँगा। ये देखो कुछ मटर खा ली थी मैं रास्ते में ही। यहाँ पर भुट्टा छिला जा रहा है और आज संगीता रोशन की किचन से भुट्टा निकालेगा और जलेगा सीधा इस भट्टी में। ये देखिए। तो भाई साहब आज हम आपको दिखाएंगे लाइव भुट्टा भूनते हुए। लाइव तो नहीं है, लेकिन इस लकड़ी में जलते हुए भुट्टे को भूनते हुए दिखाएंगे। चलिए रखिए। चलिए वैसे भी ना छल्ली वाले हैं, कहाँ रखूं लेकिन लाओ लाओ मुझे तो। अरे भाई ये तो बड़ा मुश्किल है भुनना, कैसे भुनेगा? हाँ ऐसे ऊपर ही रख दो। पकड़ना पड़ेगा क्या हाथ में? नहीं नहीं ऊपर ही रख दो, होता रहेगा। फिर उसके बाद हम कर लेंगे, चिमटा लाना पड़ेगा ना। ये भुट्टे की बलि चढ़ ना जाए, क्योंकि अंदर रखने के बाद इसको हाथ भी नहीं लगाया जा रहा बिल्कुल। तो अभी चिमटा लेने गई संगी, उसके बाद ही इसको हाथ लगा पाएंगे, क्योंकि ये तो गर्म हो गया। ओ बस अब एक भुट्टा तो तैयार कर दिया, लेकिन इसकी शक्ल जो है ना वो क्लियर नज़र नहीं आ रही है। नमक नींबू लगा के खाने में मज़ा आएगा। क्या कर रहे हो? देखा पॉपकॉर्न। पॉपकॉर्न खा रहा है। सही है भाई, मुझे तो मटर की अच्छी लग रही है। मटर खा खा के उसमें फेंक रहा हूँ मैं। देखो वो मटर मटर कर दिया आपने। सही है, मटर खाओ, पॉपकॉर्न खाओ, और भुट्टे भी हैं। वो कितनी आग पकड़ ली थी, पानी डालना पड़ गया यार। जाएगी ना, तुमने बुला लेना, चीनी मत डालना, ठीक है? तुम पहले इनको छान लोगी, फिर हमारे वाली में थोड़ा चीनी डालना, ठीक है? देर हुई आने में तुमको, शुक्र है तुम तो आए। तो आओ, हमें थोड़ा चाय के साथ फोटो वीडियो करनी है। यार आवी ने You should understand. बहुत ज्यादा डाल दी। क्या चाय पत्ती ज़्यादा डाल दी? हाँ, इसको अंदाजा नहीं है ना। कोई बात नहीं, इट्स ओके। सब अपनी एक एक पहले चाय होल्ड कर लो।
हाँ अभी चाय पकड़ो एक बार. वी हैव टू क्रिएट इंटरेस्टिंग वीडियो एंड फोटोग्राफ. ये हमारी चाय है, ये हमारी बॉनफायर है और यहाँ पर पार्टी हो रही है. क्या हुआ? कुछ नहीं, बोलो. बोलो बोलो. परी की बारी है. बातें हैं. हाँ एक दिन तो फिर उसके बाद से मैंने उसको एक दिन बोला, मैंने कहा आवी भैया तो अपने आप खाना खा लेते हैं, यानी मैंने देखा था आप खाने खिला रहे लग थे आवी भैया को. बच्चों की बातों में बच्चे सब जन्म खिलाते आते हैं ये फट्टा जल जल के देखो कितना छोटा हो गया है. यहाँ से शुरू किया था मैंने जलाना, जल जल के खत्म हो गया ऑलमोस्ट जीरो. ये लिटाया हुआ है ना. हाँ मेरे ख्याल से 3 घंटे में खत्म हो जाएगा. टोटल हमें 3 घंटे हो ही गए ऑलमोस्ट. ये ट्रेंड स्पॉटर क्या? अभी लेकिन ना पानी बहुत आराम से डालना होता है, ऐसे फेंक के नहीं. रुक जा, थोड़ा जल रहा है अभी तो. मतलब इतनी जल्दी है, क्या है तू? अभी फायर चल रही है और पार्टी इज ओवर. सारी लकड़ी जल गई. वो फूट रहा है अभी. चलो खड़े हो. ये जैसी बंद हुआ वैसी ठंड लगनी शुरू हो गई. अच्छे से डालना पानी, फिर पूरा एक जग डाल दे भाई. पार्टी इज ओवर गाइस. अभी आराम से आराम से. अरे अलादीन का चिराग. ये क्या है भाई? ये क्या है? ये क्या है? अलादीन का चिराग. अलादीन का चिराग. ओह माय गॉड. बस कर आवी, पानी पूरा खत्म कर. अरे अब ठंड हो गई आवी, अब ठंड लग रही है. ठंड लग रही है यार. चल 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 चल, चल बंद कर दे. चलो बस अभी अब कपड़ों में से ना वो स्मोकी वाली आएगी. अगर सीधे वो मजा आता है. अभी फेंक मत बेटा, आराम से ऊपर से डाल देगा, चला जाएगा. वो उसकी मस्त वाली आवाज आती है ना. बस करो भाई.